मेहनत की है। और ये मेरी मम्मी बिना दुल्हन की ब्राइडल देखें, दुल्हन झा। कमेंट में बताइएगा ये दुल्हन कैसी लग रही है और इनकी हेयर स्टाइल कैसी लग रही है। बस हमने इन लोगों को हेयर स्टाइल बताया है, मतलब कि सिखाया है, इस चक्कर में ही। हाँ, तो आप सही बनी है या गलत बनी है, क्योंकि सिखाने में तो आप सब जानते हैं उतना फिनिशिंग नहीं, सीखने वालों का थोड़ा सा इधर उधर डिसबैलेंस होता रहता है। पर हाँ, धीरे धीरे प्रैक्टिस हो रही है तो धीरे धीरे ये लोग भी करने लगेंगी। तो फ्रेंड्स आप लोग कमेंट में बताइए जूड़ा कैसा लग रहा है। वैसे हम लोग को तो बहुत अच्छा लग रहा है। आगे से भी दिखा दो, क्योंकि मांग टीका वगैरह भी लग चुका है। ये देखिए साइड से कर्ल वगैरह भी सब कुछ हुआ है। कर्ल सही है, उधर का नहीं है। तो ठीक है फ्रेंड्स, आप लोग कमेंट में बताइए। तब तक हम लोग बाय बाय करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।